નમસ્કાર મિત્રો સ્વાગત છે આપ સર્વનું તમારી પોતાની યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાશાળામાં ધોરણ ની જે નવી સ્વ અધ્યયન પોથી આવી ચૂકી છે આપણી ચેનલ ઉપર આ નવી સ્વ અધ્યયન પોથીના બધા જ વિષયના બધા જ પાઠના સંપૂર્ણ સોલ્યુશનના વિડીયો પ્લસ પીડીએફ બંને મૂકવામાં આવે છે જેની લિંક નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સમાં મળી જશે તો ચાલો વિદ્યાર્થી મિત્રો શરૂઆત કરીએ ધોરણ છના નવી સ્વ અધ્યયન પોથીના ભાગ નંબર ચારના હિન્દી વિષયના પાઠ નંબર બે અનુઠે ઇન્સાન અહીં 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 આપેલ છે છે જે તમે જોઈ શકો છો તેમાં સારાંશ પણ તમને શરૂઆત કરીએ પ્રશ્ન નંબર સહી વિકલ્પ ચોરસ બોક્સ ચુનકર ચુનકર મે ખરા કા નિશાન જે નંબર એક અમૃત બેચને વાલી લડકી કો ખુશ હો ગઈ થી जवाब से माँ ने उसे दो सिक्के दिए थे नंबर बी लुका छुपी के खेल के लिए कौन सा शब्द प्रयुक्त हुआ है आँख मिचोनी नंबर तरन जामफड़ के लिए कौन सा शब्द प्रयुक्त हुआ है अमृत नंबर चार माँ के द्वारा सजा मिलने पर नेपोलियन खुश क्यों था सत्य के पंथ पर चलने के कारण नंबर हमारे सत्य बोलने वाले को कहते हैं सत्यवादी प्रश्न एक बार सही विकल्प नंबर कर में खरा का ए। बोली लगाकर बेचना को एक शब्द में क्या कहते हैं नीलामी नंबर बे दरखास्त किसका समानार्थी शब्द है हस्ताक्षर नंबर सभी से दान क्यों मांग रहे थे आजादी की लड़ाई के लिए नंबर चार अपने सारे गहने दे देने के पीछे कौमुदी का कौन सा गुण दिखाई देता है देश प्रेम नंबर पाँच आदर से लिखा गया पत्र के लिए एक शब्द बताइए मान प्रश्न नंबर बे उदाहरण के अनुसार संयुक्त तो वर्ण से बने दो दो शब्द लिखिए जो ये अं से पहले क्रांति कृति पन्ना कन्ना चन्ना छन्न सन्न पश्म દ્વાર દ્વેષ વિદ્વાન બ્રહ્મા બ્રાહ્મણ બ્રહ્માંડ વિદ્યાર્થી મિત્રો ધોરણ ત્રણથી આઠની જે નવી સ્વ અધ્યયન પરથી આવી ચૂકી છે બે હજાર ચોવીસ પચીસ જેમાં બધા જ ભાગના તમામ વિષયના સોલ્યુશનની તમે પીડીએફ અને બુક મેળવી શકો છો બુક મેળવવા માટે કોન્ટેક નંબર ઉપર કોન્ટેક કરી શકો છો અને પીડીએફ આપણી ઓશન કોચિંગ ક્લાસીસ જે એપ્લિકેશન પરથી તમે મેળવી શકો છો प्रश्न त्रन एक वाक्य में उत्तर दीजिए नंबर एक नेपोलियन कैसा इंसान था नेपोलियन सच्चाई के पंथ पर चलने वाला इंसान था नंबर बे नेपोलियन ने लड़की को क्या दिया नेपोलियन ने लड़की को तीन सिक्के दिया नंबर त्रन नेपोलियन लड़की को कहाँ ले गया नेपोलियन लड़की को अपने घर ले गया नंबर चार गांधी जी को सोने की चूड़ी देने वाली लड़की का नाम क्या था कौमुदी नंबर गांधी जी से क्या मांगा हस्ताक्षर नंबर छह हस्ताक्षर करने के बाद गांधी जी ने क्या लिखा हस्ताक्षर करने के बाद गांधी जी ने लिखा तुम्हारे इन आभूषणों की अपेक्षा तुम्हारा त्याग ही सच्चा आभूषण है नंबर सात बापू धन क्यों इकट्ठा कर रहे थे उस समय देश में आजादी के लिए आंदोलन चल रहा था बापू उसके नेता थे आंदोलन के लिए धन की जरूरत पड़ती थी। बापू यह धन कहां से लाते इसलिए वे सारे देश में घूम घूम कर सभाएं करते और धन इकट्ठा करते थे नंबर आठ कौमुदी ने दान में क्या दिया कौमुदी ने दान में सोने के गहने दिए प्रश्न तरण ब निम्नलिखित प्रश्न के उत्तर लिखिए नंबर एक नेपोलियन लड़की को अपने घर क्यों ले गया तो तमने जवाब अँ तमने आपेलो नंबर बे माँ ने नेपोलियन से क्या कहा नंबर त्र नेपोलियन और उसकी बहन के चरित्र में क्या अंतर था नंबर चार गांधी जी ने कौमुदी से क्या कहा प्रश्न नंबर चार सोचकर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए नंबर एक आप नेपोलियन की जगह होते तो क्या करते तमनो जो अपने यहाँ आपेलो छे जे तमे अहीं जोई शको छो नंबर बे आप अपने जेब खर्च का उपयोग किस प्रकार करते हैं नंबर तीन प्रसंग के संदर्भ में बापू ने जो महत्वपूर्ण कार्य किए उस विषय में आप क्या करना चाहते हैं नंबर चार आपको कौमुदी का पात्र कैसा लगा क्यों प्रश्न नंबर पांच क्या अपने भी कभी अपने माता पिता के सामने गलती स्वीकार की है उस घटना को अपने शब्दों में लिखिए जो पढ़े अपेक्ष प्रश्न निम्नलिखित विषय पर अपनी राय लिखिए नंबर एक महात्मा गांधी और देश गांधी और देश प्रेम नंबर बे इंसान अनूठा कब कहलाता है नंबर त्रन आप अपने देश की सेवा कैसे करेंगे प्रश्न नंबर सात उदाहरण के अनुसार संज्ञा शब्दों में विशेषण बनाकर उसका वाक्य में प्रयोग कीजिए नंबर एक धर्म धार्मिक मेरे दादाजी कोई ना कोई धार्मिक कार्य करते रहते हैं नंबर रंग रंगीन शीला रंगीन कपड़े पसंद करती है नंबर त्राम लोभ लोभी लोभी आदमी से कुछ पाने की आशा मत करो नंबर चार भारत भारतीय भारतीय लोग अतिथि प्रिय होते हैं नंबर पांच चमक चमकीला सोना चमकीला होता है शक्ति शक्तिमान वह सभी काम करने में शक्तिमान है सात गुण गुणवंती सुरेखा गुणवंती बालिका है नंबर बल बलवान बलवान भीम बहुत थे नौ, दया दयावान आप बड़े दयावान पुरुष है दस दर्शन दर्शनीय दक्षिण भारत में कई दर्शनीय स्थान है प्रश्न नंबर आठ लिंग परिवर्तन कीजिए मेढक धक, मेढकी तरुण तरुणी कुमार कुमारी देव देवी कुम्हार कुम्हारी नाग नागिन बाघ बाघिन धोबी धोबीन ग्वाला ग्वालिन शेर शैरनी जादूगर जादूगरनी मास्टर मास्टरनी डॉक्टर डॉक्टरनी ऊट ऊटनी प्रश्न आठ ब उपर्युक्त प्रश्न में जिन शब्दों का लिंग परिवर्तन किया है उनका वाक्य में प्रयोग कीजिए અહીં તમને વાક્યમાં પ્રયોગ કરી અને આપેલા છે જે તમે અહીં ધ્યાનપૂર્વક જોઈ શકો છો અને તમે તમારી નોટબુકની અંદર પણ લખી શકો છો ત્યાર પછી અ ઉચિત વિરામ લગાવકર લગાવ વાક્ય ફિરસે લખીએ તો અહીં વિરામ લગાવી અને વાક્ય પણ ફરીથી લખી અને આપેલ છે જે તમે જોઈ શકો છો પ્રશ્ન નવ પરિછેદ પરિચેદ સહી વિરામ ચિહ્ન પરિચે લીખીએ અહીં તમને વિરામ ચિહ્ન પ્રશ્ન દસ આ કહાવતો કા અર્થ સ્પષ્ટ કી કીજે નંબર એક નામ પડે ઓર દર્શન છોટે નંબર બે કોયલે કી દિલાલી મે હાથ કાલે નંબર ત્રણ ઉલટા ચોર કોતવાલ કો नंबर चार कंगाली में आटा गिला नंबर पाँच कहाँ राजा भोज और कहाँ गंगू तेली नंबर छ एक तो करेला ऊपर से नीम चढ़ा प्रश्न दस ब कहावतों का अर्थ चुनकर चौरस बॉक्स में उसका क्रम लिखिए जो अँ तुमने क्रम लखी और आपेल है जे तब अं जी सको प्रश्न नंबर अगर चित्र के आधार पर कहानी लिखी अँ चित्र है तरह कहानी અહીં તમને આપેલી છે સચ્ચે મિત્ર જે કહાની તમે જોઈ અને તમે તમારી નોટબુકની અંદર સારા અક્ષરે લખી શકો છો તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી આપણે મળીશું જે બીજા વિષયની નવી સ્વ અધ્યયન સંપૂર્ણ સોલ્યુશન સાથે આ વિડીયોની લિંક તમે તમારા મિત્રો દોસ્તોને જરૂરથી શેર કરજો જેથી તે લોકોને આ સોલ્યુશનનો લાભ મળી રહે